हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल बीके फार्मा। प्लीज़ लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब माय चैनल। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे SBL स्टोबल कप सिरप के बारे में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। SBL स्टोबल कप सिरप यह प्रोडक्ट आपको मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाता है। SBL स्टोबल कप सिरप, इस प्रोडक्ट को SBL प्राइवेट लिमिटेड कंपनी द्वारा बनाई गई है। SBL स्टोबल कप सिरप, इस प्रोडक्ट का उपयोग सभी प्रकार की खांसी, सूखी और गीली, गले में जलन, ब्रोंकाइटिस, लैरिंगाइटिस, ट्रेकाइटिस से जुड़ी खांसी और काली खांसी के उपचार के लिए किया जाता है। प्रोडक्ट इन्फॉर्मेशन, प्रोडक्ट की जानकारी। SBL स्टोबल कप सिरप is effective in all types of cough, dry and wet, irritation in the throat, cough associated with bronchitis, laryngitis, tracheitis and in whooping cough। SBL स्टोबल कप सिरप सभी प्रकार की खांसी, सूखी और गीली, गले में जलन, ब्रोंकाइटिस, लैरिंगाइटिस, ट्रेकाइटिस से जुड़ी खांसी और काली खांसी में प्रभावी है। की इंग्रेडिएंट्स, मुख्य सामग्री: पल्सेटिला नाइग्रिकन्स 3x HPI, रूमेक्स क्रिस्पस 3x HPI, जस्टिसिया एडहाटोडा 3x HPI, इपेका कुन्हा 3x HPI, स्पोंजिया टोस्टा 3x HPI, स्टिक्टा पल्मोनेरिया 3x HPI, कोकस कैक्टी 3x HPI, ड्रोसेरा रोटुंडिफोलिया MT HPI, इफेड्रा वाल्गारिस MT HPI, पिपर निगरुम काली मिर्च MT HPI, जिंगीबेर अदरक ऑफिसिनेल MT HPI, पोलीगाला स्नेगा MT HPI, आसिमम सैंक्टम MT HPI, ब्लाटा ओरिएंटलिस MT HPI, बाल्सम टोलू IP, एक्सिपिएंट इन्वर्ट शुगर QS, प्यूरिफाइड वाटर ETC शुद्ध पानी आदि। एल्कोहल कंटेंट 12% BYB, अल्कोहल की मात्रा 12% BYB आदि से ये सब सामग्री मिलाकर यह प्रोडक्ट बनाई गई है। इंडिकेशंस संकेत:
It is indicated in coughs associated with bronchitis, laryngitis, tracheitis and whooping cough। यह ब्रोंकाइटिस, लैरिंगाइटिस, ट्रेकाइटिस और काली खांसी से जुड़ी खांसी में संकेतिक है। की बेनिफिट्स, मुख्य लाभ। इट इज ए हाईली efficacious remedy for acute catarrhal conditions of the respiratory tract। या श्वसन तंत्र की तीव्र सर्दी जुकाम की स्थिति के लिए एक अत्यधिक प्रभावकारी उपाय है। इट एक्ट्स ऑन ड्राई कफ्स aggravated by inspiring cold air which causes stringy and tough expectoration। यह ठंडी हवा के कारण होने वाली सूखी खांसी पर काम करता है जिससे रेशेदार और सख्त बलगम निकलता है। इट रिड्यूसेस स्पाज्मोडिक इरिटेशन ऑफ द चेस्ट। यह छाती की ऐंठन वाली जलन को कम करता है। इट इज ए होम्योपैथी कफ मेडिसिन इन ड्राई एंड वेट कफ, रिमूव्स phlegm एंड रिलीव्स डिफिकल्टी इन swallowing। यह सूखी और गीली खांसी में एक होम्योपैथी खांसी की दवा है, कफ को हटाता है और निगलने में कठिनाई से राहत देता है। डोजेज, खुराक। अडल्ट 1 टेबलस्पून ऑफ SBL स्टोबल कफ सिरप 3 to 5 times a day। वयस्क SBL स्टोबल कफ सिरप का एक बड़ा चम्मच दिन में 3 से 5 बार। चिल्ड्रेन 1 tablespoon 3 to 5 times a day or as directed by the physician। बच्चे एक बड़ा चम्मच दिन में 3 से 5 बार या चिकित्सक के निर्देशानुसार। सेफ्टी इंफॉर्मेशन, सुरक्षा जानकारी। डू नॉट एक्सीड द रिकमेंडेड डोज। अनुशंसित बताए गए खुराक से अधिक ना लें। रीड द लेबल केयरफुली बिफोर यूज। उपयोग करने से पहले लेबल को ध्यान से पढ़ें। स्टोर इन ए कूल ड्राई प्लेस अवे फ्रॉम डायरेक्ट सनलाइट। सीधे धूप से दूर ठंडी सूखी जगह पर स्टोर करें। कीप आउट ऑफ रीच ऑफ चिल्ड्रेन। बच्चों की पहुंच से दूर रखें। Avoid any strong smell in the mouth such as coffee, onion, hing, mint,
कैम्फर, गार्लिक etc. वाइल टेकिंग मेडिसिन। दवा लेते समय मुंह में किसी भी तेज गंध जैसे कॉफ़ी, प्याज, हींग, पुदीना, कपूर, लहसुन आदि से बचें। Keep at least half an hour gap between food, drink, any other medicines and एलोपैथिक मेडिसिन। खाने पीने किसी अन्य दवा और एलोपैथिक दवा के बीच कम से कम आधे घंटे का अंतर रखें। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। थैंक्स फॉर वॉचिंग।